हेलो गाइस, आज मैंने आईफोन 13 प्रो मैक्स लिया 128 GB 1,15,000 रुपीज़ का। देख लीजिए, बॉक्स कुछ ऐसा है, ऐसा बॉक्स है। अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देखिए गाइस, कुछ ऐसा फ़ोन है। चलिए निकालते हैं। देखिए, चलिए अब ऑन करते हैं। गाइस, ऑन हो गया। देखिए, ये देखिए ऑन हो गया। तो क्या था? सुन, 02 नहीं 01 02 हाँ 0217 12 नहीं है। पापा से खुलवा कर ला, चल निकल। और सो ये है उसका एक, ये देखिए। आ गया फोन। ये देखिए ऑन हो गया। मैंने फोटो खींची कुछ आपको उसकी। ये देखो पापा ग्रुप में लेटी कुछ देख लीजिए। अच्छी है कलर ये की। एक और फोटो खींचते हैं। चलिए, चलिए आपको मैं ऐसे लगाता हूँ। हेलो गाइस, तो मैं आपको फोटो खींच के दिखाता हूँ। चलिए देखिए, कुछ ऐसी। कुछ ये देख लीजिए, ऐसा कुछ आईफोन है। इसमें एक ही सिम डलती है। ये इधर देख लीजिए क्या है। एक एप्पल स्टिकर है, देख लीजिए कुछ ऐसा, जो हम किसी पे भी लगा सकते हैं। ये इसकी सिम एजेक्ट टूल, और ये इसके कुछ कागजात किसी काम के है नहीं, क्योंकि फ़ोन का